ये आया है, आप देख सकते हैं। पूरा नहीं बट असेंबल है, बहुत ही असेंबल किया हुआ है। एकदम से नहीं क्या हुआ है। अभी हम देखेंगे बैटरी पैक में क्या है, इसमें क्या है। अभी हम देखेंगे इस बॉक्स में क्या कुछ है। पहले हम ये देखते हैं। बॉक्स के अंदर देखिए ये पेडल क्या क्या दिया गया है। इंडिकेटर सामने के पीछे दोनों तरफ का दोनों इंडिकेटर, और क्या है स्क्रू ड्राइवर, ये सब सेटअप करने के लिए बाइक को और ये सब कुछ दिया गया है। इसमें देखिए क्या है, इसमें चार्जर, साइकिल का चार्जर, बैटरी पैक होगा इसका। का लिथियम आयन बैटरी। इसको काट लेंगे। एसेसरीज मैंने अमेजोन से पहले से ही मंगा के रखा है। ये सब नीडफुल एसेसरीज है। ये हॉर्न प्लस क्रॉस का काम करता है। ये बेल है, इसका साइकिल का लॉक है, और ये EMotorad के ही मतलब है, देख सकते हैं बहुत ही अच्छे क्वालिटी है। अभी हम हैंडल और खोलेंगे। इसमें देखिए